गुड मॉर्निंग गर्ल्स। सो दिस सब टॉपिक इज़ इन कंटिन्यूशन विद द कन्वेक्शन करंट्स इन एयर। जैसा कि हमने प्रीवियसली मैंने आपको बताया किस तरह से कन्वेक्शन करंट जो है वो सेटअप हो जाते हैं एयर में। तो यहाँ पर जो है हम क्या पढ़ेंगे, हम जो दो सिचुएशंस हैं, फर्स्ट है अनइक्वल हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड द पोल्स ऑफ द अर्थ एंड द सेकेंड वन इज़ अनइक्वल हीटिंग ऑफ द लैंड एंड वाटर ऑफ द ओशन। इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। देख लीजिए आप अपनी स्क्रीन पर। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि किस तरह से हाउ विंड इज़ प्रोड्यूस्ड बाय द अनइक्वल हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड द पोल्स ऑफ द अर्थ। देख लीजिए आप अपने नॉर्थ पोल और साउथ पोल की ओर। द रीजन विच इज़ क्लोज टू द इक्वेटर वो रिसीव करता है डायरेक्ट सनलाइट सन से। दैट मीन्स कि हम कह सकते हैं वो हॉटेस्ट पार्ट है अर्थ का। द एयर अपो द इक्वेटोरियल रीजन वो हीट हो जाता है और वार्म हो जाता है। अब वार्म एयर, जैसा कि पहले ही मैंने आपको बोला कि वो हल्का होता है। हल्का होने की वजह से, लाइटर होने की वजह से वो राइज करता है ऊपर, जिसकी वजह से क्रिएट होता है एरिया ऑफ लो एयर प्रेशर। वो क्या करता है फिर, दिस मेक्स कूलर डेंस एयर फ्रॉम द ट्रॉपिकल बेल्ट, देख लीजिए 30 डिग्रीज, ब्लो टुवर्ड्स द इक्वेटर टू टेक द प्लेस ऑफ ए वार्म राइजिंग एयर। ये जो परमानेंट विंड्स होती हैं इनको हम नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स भी बोलते हैं। आप अपने यहाँ पे देख लीजिए पैटर्न पे, विंड फ्लो पैटर्न पे। अब जो हॉट एयर होता है जो कि राइज करता है ऊपर की ओर फ्रॉम द इक्वेटर, वो कूल हो जाता है। कूल होने की वजह से वो थोड़ा सा भारी हेवी हो जाता है और वो क्या करता है, वो 30 डिग्री नॉर्थ की ओर आ जाता है और 30 डिग्री साउथ लैटिट्यूड की ओर। ये एरिया जो है इट बिकम्स अ रीजन ऑफ हाई प्रेशर। वहाँ से, इस रीजन से जो विंड्स है दैट ब्लो टुवर्ड्स द इक्वेटर एंड टुवर्ड्स पोल्स, दीज विंड्स ब्लोइंग टुवर्ड्स 60 डिग्री नॉर्थ एंड 60 डिग्री साउथ लैटिट्यूड, इन्हें हम वेस्टर्लीज बोलते हैं। आप देख लीजिए फिर से अगेन, जो एयर है एट द लैटिट्यूड ऑफ 60 डिग्री ऑफ बोथ ऑन बोथ द साइड्स ऑफ द इक्वेटर, वो वार्मर है दैन एट द पोल्स, जो कि बहुत ज़्यादा ठंडा है, मैंने पहले ही बोला। सो द वार्मर एयर एट 60 डिग्री लैटिट्यूड वो राइज करता है ऊपर की ओर, जिसकी वजह से वहाँ पे क्रिएट हो जाता है रीजन्स ऑफ लो एयर प्रेशर एंड कोल्ड एयर फ्रॉम द पोलर रीजन्स, क्योंकि वो हायर प्रेशर होता है उसका, वो रश हो जाता है इन टू टेक प्लेस।